न्यू टाउन एक्शन एरिया 1 के बीडी ब्लॉक स्थित फ्लैट में जोरदार धमाके के साथ आग लग गई। मौके पर पहुंची दमकल के एक इंजन ने आग को नियंत्रित किया। हादसे में किसी के हताहत होने की खबर नहीं है। दमकल अधिकारियों के अनुसार आग संभवतः शॉर्ट सर्किट के कारण लगी है। पता नहीं, हम तो बाथरूम में थे। हम तो देख के बड़ांग बड़ांग फूटा ना, तो हम बाथरूम लागल था तो हम खोल के देखे तो एक सारा स्विच ऑफ मैं खुद तो हम मोबाइल रहे था हमारे पलंग पर, तो मोबाइल हम घर में ले गए कि भाई कहाँ फूट रहा है। तो फिर हम लड़ियाने लगे, ये पूजा कहाँ बढ़ू, ये बस ऐसी करते करते हम ऐसी तौली ऐसी लपटे कपड़ा तक खोल दिए थे। तो बेचारी दी है साड़ी। तो कहाँ पे लगा था? कहाँ पे लगा था? ये बाथरूम में इसको कुछ पता नहीं। कुछ फूटने की आवाज? हाँ, आवाज आया बम फूटे जी, सड़ा बम की तरह से।